सुनो जी, हाँ बोलो। चलो एक गेम खेलते हैं। कौन सा गेम? आप है ना किसी भी एक जानवर का नाम ले लो, मैं 3 दिन तक उसकी आवाज निकालूंगी। पक्की बात है? इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। हाँ हाँ पक्की बात है। चल मैं फिर चुनता हूँ बकरी। बकरी, हाँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। आज से इस घर का सारा काम कौन करेगा? मैं अगले 3 दिन तक घर का खर्चा कौन उठाएगा? इस घर में सबसे बड़ा बेवकूफ कौन? अब 3 दिन तक भूलना मत कि तू बकरी है। मैं तारी हूँ भाई।